Sharing Saturday. हेलो एंड वेलकम टू द शेयरिंग सैटरडे। बहुत दिनों बाद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ शेयरिंग सैटरडे पे। आज मैं बात करने वाला हूँ माइक्रोफोन्स जो आपके वॉइस को बहुत डिफरेंट सिनेरियोज में इम्पैक्टफुल बना देता है। तो मेरे पास जो माइक्स हैं मैं आज उनके बारे में बात करूँगा। स्टार्टिंग फ्रॉम द फर्स्ट माइक्रोफोन दैट इज बोया BY-MM1। ये बहुत ही मज़ेदार माइक्रोफोन है फॉर कैमरा। एज अ शॉटगन माइक्रोफोन इसे बुलाते हैं। आप इसे कैमरे के ऊपर लगा दीजिए और बेहतरीन तरीके से सीधा जो वॉइस है वो कैमरे में रिकॉर्ड हो जाएगी। और इसका वॉइस अगर आपको समझना है कैसा है, मेरे सारे व्लॉग्स जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ इस माइक्रोफोन से अब तक रिकॉर्ड होते आए हैं। नाउ कमिंग अप टू द नेक्स्ट माइक्रोफोन जो कि मेरा सबसे पुराना माइक्रोफोन है, दैट इज सैमसंग CO1U Pro माइक्रोफोन। इस माइक्रोफोन की खासियत यही है कि ये आवाज़ को बहुत ही डायनामिक रेंज देता है। मैंने एक अपने प्रोफेशनल, अपने एंटरप्रेन्योरशिप करियर की शुरुआत इस माइक्रोफोन से की थी। इंक स्टेशन का शुरुआत मैंने इसी माइक्रोफोन से किया था दोस्तों। ये माइक्रोफोन को अभी 5 साल हो गए हैं और इस माइक्रोफोन से मैंने बहुत सारे रिकॉर्डिंग की है, बहुत प्रोफेशनल डबिंग प्रोजेक्ट्स किए हैं। बस इसकी एक ही ड्रॉबैक कहिए या पॉइंट कहिए कि इसे यूज़ करने के लिए आपको लैपटॉप की आवश्यकता होती है। आप अपने लैपटॉप से इसे कनेक्ट कीजिए और रिकॉर्डिंग करते जाइए। नाउ कमिंग अप टू द नेक्स्ट माइक्रोफोन दैट इज इन माई पॉकेट राइट नाउ, Zoom H1। Zoom H1 ये तो इतना बेहतरीन माइक्रोफोन है, इसके बारे में मैं आपको क्या बताऊं। ये ऐसा है कि रेडी टू गो माइक्रोफोन है कि आप इस माइक्रोफोन को बस अपने पॉकेट में रखिए, आपका ये 90% ऑडियो का काम पूरा कर देगा। चाहे आप किसी वॉइस को रिकॉर्ड करना चाहते हैं, चाहे आप किसी नेचर के सराउंडिंग से फॉले साउंड ही लेना चाहते हैं, या फिर आप कोई प्रोफेशनल डबिंग भी भेजना चाहते हैं, तो ये माइक्रोफोन बहुत ही मज़ेदार है क्योंकि इसका इस्तेमाल भी मैंने प्रोफेशनल डबिंग के लिए किया है। तो रिकॉर्डर 1 in 2 चीज़ का काम करता है। एक तो आप इससे भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, और अगर आपके पास कोई अच्छी डिवाइस है जैसे कोई लेपल माइक, तो उसे भी आप रिकॉर्डर में रिकॉर्ड कर सकते हैं। कमिंग टू द फोर्थ माइक्रोफोन जो मेरे लिए बहुत ही ऐसे छोटा पैकेट बड़ा धमाका है, वो है रोड का लेपल माइक्रोफोन। अगर मैं नहीं चाहता हूं कि मेरा माइक ज़्यादा फोकस ले ले और बहुत सटल तरीके से मेरा अच्छा रिकॉर्डिंग भी मिल जाए, तो मैं ये माइक्रोफोन यूज़ करता हूँ रिकॉर्डर के साथ। चाहे तो आप इसे अपने फ़ोन में भी लगा के यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इस माइक्रोफोन की खासियत मैं बताऊँ, थोड़ा महंगा माइक्रोफोन है ये ज़रूर, लेकिन जो ये क्वालिटी देता है वो माशाल्लाह। मैं अपने सारे शेयरिंग सैटरडे के वीडियोस वहाँ पे मैं ये माइक्रोफोन यूज़ करता हूँ। नाउ कमिंग टू द फिफ्थ माइक्रोफोन, वो माइक्रोफोन की मुझे एक्चुअली ज़रूरत नहीं थी। वो इसलिए ख़रीदा क्योंकि मैं लॉकडाउन में था और मेरा सारा सामान मुंबई में पड़ा हुआ था, तो घर में मुझे प्रोफेशनल डबिंग भेजनी होती थी, तो मैंने बहुत दिनों तक इससे रिकॉर्ड किया। पर 5-6 सालों से यूज़ करते हुए माइक्रोफोन मुझे था कि मैं कुछ तो नया गैजेट अपने इस ऑडियो गराज में लाऊं, तो मैंने ख़रीदा ये ब्लू येटी द बीस्ट माइक्रोफोन। स्पेशली इसके जो फीचर्स हैं, इसके फीचर्स को मैं कभी डिटेल में आपके साथ डिस्कस करूंगा, लेकिन मैं समझने वालों को ये बता दूं कि ये 4 तरीके से वॉइस रिकॉर्ड करता है। एक, जब हम सामने से बात कर रहे हो तब। अगर हम चाहते हैं कि दोनों तरफ से बात कर रहे हो लोग, वो वॉइस को रिकॉर्ड करें, तो वो भी उसका एक फंक्शन है। उसका तीसरा फंक्शन है कि अगर आप चारों तरफ की रिकॉर्डिंग इसमें कैप्चर करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। और एक इसमें बहुत मज़ेदार और अनोखा ऑप्शन है, अगर आप राइट जाते हैं तो लेफ़्ट चैनल में इसका आवाज़ आएगा, अगर आप लेफ़्ट जाते हैं तो राइट चैनल पे आवाज़ आएगा। इसके लिए मैं एक स्पेसिफिक वीडियो बना दूंगा ब्लू येटी पे किसी और शेयरिंग सैटरडे में, लेकिन ये थी मेरी दिलचस्पी माइक्रोफोन्स के लिए जो मैंने आपके साथ शेयर की है। अगर आपको कोई भी माइक्रोफोन पसंद आता है जो आपके काम आ जाए, आप उसे बेहिचक यूज़ कीजिए। अगर आपको कुछ डाउट है कि हे अर्शित आई वांट टू डू दिस, कौन सा माइक्रोफोन मैं यूज़ करूं, आप मुझे कमेंट में लिख के बताइए या मुझे डायरेक्ट इंस्टाग्राम पे DM कीजिए, हम बात कर लेंगे। यू कैन बाय अ सूटेबल माइक्रोफोन योरसेल्फ। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अगर आपको लगता है ये वीडियो यूजफुल है तो मेरे इस वीडियो को लाइक कीजिए। एक बहुत अनोखी, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आपसे करनी है। मेरे चैनल पे ना 80% लोग वो वीडियो देखते हैं, एक मिनट नज़दीक आ जाता हूँ, मेरे चैनल पे ना 80% वो लोग वीडियो देखते हैं जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं। अगर आप उनमें से हैं ना, तो प्लीज़
हाथ जोड़ के नमन विनती करता हूं आपसे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, क्योंकि एक सब्सक्रिप्शन बहुत मायने रखता है, क्योंकि एक से मिलकर 1000 बनते हैं। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। सी यू टुमारो विथ अनदर व्लॉग। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद। चलो बाय बाय।